हेलो एवरीवन, ये मैंने फ्लिपकार्ट से एक ऑर्डर किया था सेल्फी स्टिक का। चलिए इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं। ये पार्सल मेरे पास अभी आ चुका है, तो चलिए इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं। ये इसका बिल है, तो मैं हटा देता हूँ। सील इसकी थोड़ी टाइट लगी हुई है, इसका मैं निकाल देता हूँ। ये मैंने बिल निकाल लिया है। यहाँ पर बिल ओपन करता हूँ। ये देखिए, ये इनका एक बिल आता है इस तरीके से। ये देखिए, ये बिल आया हुआ है और ये मैंने ऑर्डर किया था 200 रुपये का, और इसमें शिपिंग चार्ज लगा है मेरा 40 रुपये। ये देखिए, शिपिंग चार्ज लगा हुआ है। तो चलिए पार्सल ओपन करते हैं। सबसे पहले ये मेरा नाइफ, इसकी पैकिंग ब्रेक कर लेते हैं। इसकी पैकिंग इसकी थोड़ी टाइट लगी हुई थी। चलिए ये इसकी पैकिंग खुल चुकी है, और ये देखिए हमारी फाइनल सेल्फी स्टिक इन्होंने इस तरीके से पैकिंग करके दिया हुआ है। इसको हटा देता हूँ मैं। ये देखिए, इसको ओपन करते हैं। देखिए, आप देख सकते हैं सेल्फी स्टिक। इसकी ये साइड भी डली हुई है। ये देखिए, यहाँ पर ये सेल्फी स्टिक हमारी ये रही। ये देखिए, ये हैंडल है इसका। यहाँ पर आप अपना मोबाइल फ़ोन लगा सकते हो और इसको बड़ा भी कर सकते हो। देखिए, बड़ा कर सकते हो, इसको एडजस्ट कर सकते हो, और ये इसका टाइट करने के लिए है। और यहाँ पर आप इससे फ़ोटो खींच सकते हो इस बटन के लिए। इसमें मोबाइल लगाकर यूज़ कर सकते हैं। तो आपको हमारा वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखकर बताइए, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए, क्योंकि हम इसमें टिप्स एंड ट्रिक्स लाते रहते हैं। थैंक यू फॉर वॉचिंग।